आजकल फोन इतने मोटे और भारी हो गए हैं कि पर्स में रखने लायक ही नहीं रहे हैं। अरे पोवा लेकर आया है पोवा स्लिम फोन। ये दुनिया का सबसे स्लिम फोन है। इसकी 5160 mAh की बैटरी बहुत स्लिम है एंड बैग में रखने में बहुत इजी है एंड ये 4 सितंबर को लॉन्च हो रहा है। वाह, मैं तो जा रही हूँ पोवा स्लिम लेने। क्या आप तैयार हैं?